एक हरा भरा गांव था जहां 3 अच्छे दोस्त रहते थे, खरगोश, बंदर और तोता। वे सब बहुत अच्छे दोस्त थे। गांव में सब लोग उन्हें बहुत पसंद करते थे। वे साथ में खेतों में काम करते, बच्चों को कहानियां सुनाते और पेड़ों की छांव में बैठकर हंसी मजाक करते। गांव में सब कुछ शांत और खुशहाल था। एक रात गांव में कुछ चोर घुस आए। वे धीरे धीरे घरों में चोरी करने लगे। लोग डर गए। जानवरों ने देखा कि कुछ गड़बड़ हो रही है। तोता उड़कर आसमान से सब देख रहा था, बंदर पेड़ों पर चढ़ गया और खरगोश ने जमीन से निगरानी रखी। तीनों दोस्त एक जगह मिले। खरगोश बोला, हमें गांव को बचाना होगा। तोते ने कहा, मैं आसमान से निगरानी रखूंगा। बंदर बोला, मैं पेड़ों से हमला करूंगा। तीनों ने मिलकर एक चालाक योजना बनाई। जैसे ही चोर एक घर में घुसे, तोता जोर से चिल्लाया, चोर चोर। बंदर पेड़ से झूलकर चोरों के ऊपर कूदा और खरगोश ने उनके रास्ते में रस्सी बिछाकर उन्हें गिरा दिया। तीनों ने मिलकर चोरों को ऐसा सबक सिखाया कि वे डरकर भाग खड़े हुए। गांव वाले इकट्ठा हुए। सबने तीनों दोस्तों की बहादुरी की तारीफ की। बच्चों ने ताली बजाई और बुजुर्गों ने कहा, तुम तीनों हमारे सच्चे रक्षक हो। गांव फिर से हंसी और खुशियों से भर गया।